Hello everyone, how are you all? A very good morning to all of you. This side, your Simran ma'am is going to take your English class today. So, I welcome you all to your English class. Today's new alphabet will be, आज हम कौन सा alphabet करेंगे? आपको याद है मैं previous class में कौन सा किया था? O. तो आज हम कौन सा करेंगे? P. This is O and this is P. तो O के बाद क्या आता है? P एंड P से पहले O. तो आज हम करेंगे P. तो पहले लर्न करेंगे P से क्या क्या होता है. P कैसा होता है? P looks like this. ठीक है. अब नाउ वी विल लर्न कि P से होता क्या क्या है. एग्जाम्पल्स. ओके. सो फर्स्ट ऑफ ऑल P says parrot. See. This is parrot. ये कौन से कलर का होता है? ग्रीन कलर का, है ना? दिस इज पैरेट एंड दिस इज पैरेट. ओके. सो P for parrot. नेक्स्ट कम्स P for plum. दिस इज plum. ये फ्रूट होता है, यू नो. P for plum. P for parrot. We learn to. नेक्स्ट कम्स purse. P for purse. मम्मा का पर्स होता है ना, वो भी होता है P से. ओके. So P for plum, P for parrot, and the P for purse. And then comes P for peacock. ये हमारी national bird है, you know. P for peacock, P for parrot, P for plum. ठीक है? And आप जिसे वर्क करते हो क्या होती है? पेंसिल. तो पेंसिल किससे स्टार्ट होती है? P for पेंसिल. अब मैम ने आपको एग्जाम्पल्स दे दिए. अब हम बोर्ड पे देखेंगे कौन सा एग्जाम्पल लेफ्ट ओवर है. सी सेम P for parrot, P for peacock, P for pen and P for pencil. So now we will look at the formation. पहले को क्या करना है P बनाने के लिए? स्टैंडिंग लाइन एंड देन कर्व. सो फर्स्ट यू हैव टू मेक अ स्टैंडिंग लाइन एंड देन कर्व. ओके. Now we will check in lines, standing line and then curve. Okay? जो आपका curve होगा वो सिर्फ सेकेंड लाइन तक आएगा. See, standing line and then curve. मैम का थर्ड लाइन पे तो इन टच हुआ, ओनली सेकेंड लाइन. Once again, ये बच्चों की मिस्टेक. स्टैंडिंग लाइन फोर्थ लाइन तक है और ये कर्व यहाँ तक है. दिस विल बी रॉन्ग. आपको क्या करना है? यू आर सपोज टू यूज ओनली 3 लाइन्स. तो वो क्या करना है? स्टैंडिंग लाइन एंड देन कर्व. ठीक है. नाउ ओपन योर वर्कबुक्स टू द पेज नंबर 36. ठीक है. ओके. सो यू हैव टू प्लेस द डॉट्स एंड मेक P. और इधर भी बिगर वंस करने हैं, स्मॉलर वंस नहीं करने हैं. आपको ये वाला पेज भी करना है, ये वाला पेज भी. पेज नंबर 36 एंड 37. ओके. एंड नोटबुक्स में मैम जो प्रोवाइड करेगी वो करना है. वेट, क्लास इज नॉट ओवर. तो अभी क्या करेंगे? हम पिक्चर बनाएंगे. फन विद अल्फ़ाबेट्स करते हैं ना, वो करेंगे. सो जब तक मैम बोर्ड इरेज कर रही है आप तब तक P की प्रैक्टिस करो. मैम ने भी आपको क्या बताया P से क्या होता है? P for parrot. तो आज हम बनाएंगे P से parrot. P बनाने के लिए ऐसे करते हैं, स्टैंडिंग लाइन एंड देन कर्व. सो P की ऐसे करेंगे थोड़ा सा.
पैरेट किस पे सिट करता है? ट्री पे। तो ट्री के ब्रांच भी बनाएंगे, उस पे क्या होती हैं? लीव्स। अब बोलोगे पैरेट की आइज तो नहीं है, अभी आइज बनाते हैं पैरेट की। अच्छा, पैरेट कौन से कलर का होता है? ग्रीन कलर का। तो हम इसमें कौन सा कलर करेंगे? ग्रीन कलर ही करेंगे। इसकी आईज बन गया हमारा पी फॉर पैरेट। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे? इसको थोड़ा सा और पी फॉर पैरेट, ये सिटिंग वाला पैरेट है। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे? इसको ग्रीन कलर का होता है पैरेट, तो ग्रीन कलर ही करेंगे। इस पे आपको ड्रॉ कराना है मम्मा से एंड देन कलर कराना है। ओके किड्स, कलर आपको करना है, मम्मा को नहीं। और अपना होमवर्क करना नहीं भूलना और मैम को सेंड करना नहीं भूलना। बाय बाय किड्स, टेक केयर।